بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي عزيز ساتھیو اور دینی بھائیو السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آخرت اور اس پر ایمان سے متعلق چند مجلس پہلے ہم اور آپ جنت کا بیان سن رہے تھے جیسا کہ بتا چکے ہیں کہ جنت ایک ایسی چیز ہے جو ہمارے اور آپ کے بیچ معروف ہے جنت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اپنے مومن بندوں کے لیے موحد بندوں کے لیے بڑی بڑی نعمتیں رکھی ہیں ایسی نعمتیں ہیں جن کو نہ آنکھوں نے دیکھا ہے نہ کانوں نے سنا ہے اور نہ ہی کسی انسان کے دل کے اندر وہ چیزیں آ سکتی ہیں اسی سے متعلق آج بھی چند باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا سب سے پہلے یہ چیز ذہن میں رہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جنت کے درجات اور منازل رکھے ہیں جس طریقے سے دنیا میں انسان دیکھیں نیک عمل کرنے میں اس کے مختلف درجات ہوا کرتے ہیں کچھ لوگ نیک عمل کرنے میں بہت آگے ہوا کرتے ہیں کچھ لوگ ان سے پیچھے ہوا کرتے ہیں اور کچھ لوگ نیک عمل کرنے میں بڑے ہی سست رہا کرتے ہیں اسی طریقے سے ایمان کے اندر لوگوں کے درجات مختلف رہا کرتے ہیں جو مقام ایمان میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہے وہ کسی عام آدمی کو حاصل نہیں ہو سکتا جو نبیوں کو حاصل رہتا ہے وہ دوسرے لوگوں کو حاصل نہیں ہو سکتا آخر یہ ایمان جو انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کو حاصل ہے یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو آگ میں ڈالا جا رہا ہے آگ میں ڈالا جا رہا ہے اور حضرت جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام تشریف لاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے ابراہیم کیا میں آپ کی کوئی مدد کر سکتا ہوں تو حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے کیا جواب دیا تھا کہ اگر اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو میری مدد کے لیے بھیجا ہے تو کیجئے مدد اور اگر آپ اپنے طور پر کرنا چاہتے ہیں تو مجھے آپ کی مدد کی ضرورت نہیں ہے ذرا دیکھیے کتنا سخت موقف ہے اب اس میں کوئی شبہ نہیں رہ گیا ہے کہ آگ میں انہیں ڈال دیا جائے گا کہ ہے کوئی شبہ آگ میں ڈالے جانے آگ جلائی گئی ہے جل رہی ہے آگ تیار ہے دشمن سامنے کھڑا ہے ہاتھ پاؤں باندھ دیا گیا ہے اب کوئی شبہ ہے کہ آگ میں ڈالے جائیں گے کوئی شبہ نہیں یہ بھی نہیں کہ صرف آگ ہاتھ پر کہیں رکھی جا رہی بلکہ آگ میں پورا مکمل ڈالا جا رہا ہے دنیا کے کسی بھی قانون کے لحاظ سے اگر آپ دیکھیں تو انہیں جل جانے میں بھن جانے میں کوئی شبہ نہیں ہے ہے نہیں بات لیکن پھر بھی کیا جواب دے رہے ہیں
कि अगर अल्लाह मियां ने आपको भेजा है तो ठीक है मेरी मदद कीजिए, और अगर अल्लाह ने आपको मदद के लिए भेजा नहीं है तो मुझे आपकी मदद की जरूरत नहीं है। ना ये ईमान कि नहीं ईमान? क्या ये ईमान आम लोगों को हासिल है? ये ईमान आम लोगों को हासिल है? एक वो शख्स मालिक सलाम, एक वो शख्स जो देख रहा है कि हमें कहीं सफर पर जाना है, ट्रेन तैयार है और खुलने वाली है, आप लोग अगर सफर किए हुए हैं और टिकट आसानी से नहीं मिल रहा है, ट्रेन खुलने का वक्त है, तो आप लोगों को अंदाजा होगा कितने एहतमाम के साथ खड़े रहेंगे, एक प्याली चाय लाने भी नहीं जाते हैं, है कि नहीं? एक प्याली चाय लेने के लिए भी नहीं, क्यों? कहीं ट्रेन खुल ना जाए कि एक शख्स है उसे नमाज का वक्त हो गया, वो कहता है मुझे नमाज पढ़ना है, मुझे नमाज पढ़ना, ट्रेन छूट जाए ना छूटे मुझे इससे कोई ताल्लुक नहीं, लेकिन मुझे नमाज पढ़ना है। ये मकाम आम लोगों को हासिल रहता है? नहीं हासिल रहता। तो जब दुनिया के अंदर ईमान के अंदर और अमल में इतना फर्क है, दुनिया के अंदर ईमान और अमल में इतना फर्क है, तो आखिरत के अंदर जन्नत में दर्जात जो मिलेंगे उसके अंदर भी फर्क रहेगा। जो जन्नत में दर्जात मिलेंगे उसमें भी अल्लाह तबारक तआला फर्क रखेगा। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। तो इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत के अंदर दुनिया में लोगों के अपने ईमान और अमल की बुनियाद पर उनके दर्जात भी जन्नत के अंदर मुख्तलिफ रखे हैं, और अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत के दर्जात करार दिए हैं। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, वमन यअमल मिनस सालिहाति व हुवा मुमिन फऊलाइका लहुमुद दरजातुल उला। वो लोग जो ईमान ले आए और अमल सालिह किया, वो लोग जो ईमान की हालत में नेक अमल करते रहे, फऊलाइका लहुमुद दरजातुल उला, यही वो लोग हैं जिन्हें जन्नत में बुलंद दर्जात मिलने वाले हैं, जिन्हें जन्नत में बुलंद दर्जात मिलने वाले हैं। यानी अगर कोई आदमी सिर्फ ईमान ले आ ले और अमल सालिह नहीं किया तो उसे दर्जात मिलेंगे जन्नत में? नहीं मिलेंगे, उसे जन्नत में दर्जात नहीं मिलेंगे। एक और हदीस के अंदर अल्लाह तबारक एक और आयत में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, सूरह निसा के अंदर है, ला यस्तविल قاعدون من المؤمنين غير اولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله। वो मुसलमान जो किसी मुसीबत में मुब्तला नहीं है, उन्हें बीमारी नहीं लाहिक है, वो अंधे नहीं हैं, वो अपाहिज नहीं हैं, उनके पास माल की भी कमी नहीं है, यानी उनके सामने कोई उज्र नहीं है, वो मुसलमान और वो मुसलमान जो अल्लाह ताला के रास्ते में मैदान जिहाद में जिहाद कर रहा है, दोनों बराबर नहीं हो सकते, दोनों बराबर नहीं हो सकते। बुखारी शरीफ की हदीस में है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इंसान ईमान ले आए, अमल सालिह किया, नमाज का अहतमाम किया, ज़कात देता रहा, वो जन्नत में जाएगा ख्वाह जिहाद करे या घर में बैठा रहे अपने। एक सहाबी ने कहा, वालेकुम सलाम, बुखारी शरीफ में हदीस है, एक सहाबी ने कहा, अय अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं लोगों को जाकर खुशखबरी दे दूँ? आपने फरमाया रुको, ज़रा सब्र करो, अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत के 100 दर्जे रखे हैं, और वो दर्जा किसके लिए है? अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद करने वालों के लिए। किसके लिए है? तो ला यस्तविल قاعدون من المؤمنين غير اولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله, वो मोमिन जिन्हें कोई उज्र नहीं है, वो अपने घरों में बैठे रहते हैं, तो वो उन मोमिनीन के बराबर नहीं हो सकते जो अल्लाह ताला के रास्ते में अपने जान और माल के साथ जिहाद कर रहे हैं। फद्दलल्लाहुल मुजाहिदीन बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम अलल काईदीन दरजा। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने जान और माल से जिहाद करने वालों को उन दूसरे लोगों पर अल्लाह ताला ने बहुत बड़ा मकाम और दर्जा दिया है। तो इससे पता चलता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत के अंदर दर्जात भी रखे हैं। बुखारी शरीफ के अंदर एक रवायत है, हज़रत अब्दुल्ला हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु बयान फरमाते हैं कि एक सहाबी हारिसा
हारिसा बिन सुराका, ये गज़वे बद्र के अंदर शरीक थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गज़वे बद्र के अंदर शरीक थे। कहीं तालाब के ऊपर या कुएं पर जानवरों को पानी पिला रहे थे कि अचानक कहीं से एक तीर आया और उन्हें लगा और वो शहीद हो गए। तीर आया और लगा और वो शहीद हो गए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गज़वे बद्र से वापस आए हैं तो उनकी वालदा आती हैं और कहती हैं, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जानते हैं कि हारिसा मुझे कितना प्यारा था, आप जानते हैं कि हारिसा मुझे कितने प्यारे थे, उनकी मोहब्बत मेरे दिल में कितनी थी, ये बताइए कि अगर अल्लाह तबारक तआला उन्हें जन्नत अता की है तब तो मैं सब्र से काम लूंगी, अगर जन्नत अता की है तो मैं सब्र से काम लूँ, खुशी मुझे हासिल होगी कि अल्लाह तआला उन्हें बड़ा ऊंचा उन्हें मकाम दिया है, और अगर कोई दूसरी बात है तो मैं उनके ऊपर रोऊंगी, चिल्लाऊंगी, उनका नौहा और मातम करूंगी। और ये उस वक्त की बात है जबकि अभी इस्लाम के अंदर नौहा करना और मातम करना मना करार नहीं दिया गया था। नौहा और मातम इस्लाम के अंदर गज़वे उहद के बाद मना किया गया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौहा और मातम से कम मना किया है गज़वे उहद के बाद। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। तो उन्होंने अर्ज किया कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर ये मालूम हो जाए कि हाँ वो जन्नत में नहीं है तो देखिए मैं क्या करती हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तू पागल हो गई है, अहबिलती, तू पागल है, तू ये सोच रही कि सिर्फ एक ही जन्नत है, वो तो अल्लाह तबारक व तआला की कितनी जन्नतें हैं, दर्जा बदर्जा उसके अंदर जो है अपना दौड़ रहे हैं और खेल रहे हैं। कहती हैं, ए अल्लाह के रसूल, तब तो मैं इसके ऊपर खुश हूं। तो मालूम यह हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत के दर्जात रखे हैं। अब यह देखना है कि इन जन्नत के दर्जात जो होते हैं, मिसाल तौर हमारे यहां एक मंजिला है, दूसरा मंजिला है, तीसरा मंजिला है, चौथा मंजिला है, पांचवा मंजिला है कि नहीं। एक मकान ऊंचा है, दूसरा मकान उससे ऊंचा, तीसरा मकान उससे ऊंचा, चौथा मकान इससे ऊंचा, ये हमारे यहां ऊंचे और नीचे का मेयार है। क्या जन्नत के अंदर भी यही कुछ है? जन्नत के एक मंजिले और दूसरे मंजिले के बीच में कितना फासला है, यह भी देखने की बात है। यानी जन्नत के दर्जात तो हैं, जन्नत के अंदर मसाफत और दूरी तो है, लेकिन कितनी दूरी है यह भी देखने की बात है। हदीस शरीफ के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, बुखारी और मुस्लिम के अंदर यह हदीस है, हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला की, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नती लोग अपने से ऊंचे दर्जे वाले जो लोग हैं उनको जब देखेंगे तो इसी तरीके से ऊंचे दर्जे वाले दिखाई देंगे जिस तरीके से खूब ऊंचाई के ऊपर एक तारा दिखाई देता रहता है। यानी कितना फासला है एक दर्जे और दूसरे दर्जे के अंदर है, जन्नत का एक दर्जा और दूसरे दर्जे में कितना फासला है। और वो हदीस जो भी अभी जिसकी तरफ भी हमने आपके सामने इशारा किया कि अल्लाह के रसूल ने इशारत फरमाया कि जन्नत के कितने दर्जे हैं, 100 दर्जे हैं। अल्लाह ताला ने उनको किसके लिए तैयार कर रखा है, अपने रास्ते में जिहाद करने वालों के लिए, अपने रास्ते में जिहाद करने वालों के लिए। और एक दर्जे और दूसरे दर्जे के बीच में जो फासला है कितना है, जितना जमीन और आसमान के बीच का फासला है। अभी ये दुनिया इतनी तरक्की कर गई है लेकिन उसे यह पता नहीं है कि इस दुनिया के अंदर कितनी मुसाहत पाई जाती है। इसीलिए बाद मुअल्लफीन ने कहा है कि अभी यह दुनिया सारी तरक्की कर जाने के बावजूद भी एक जमीन सैयारा है जिसके अंदर अभी वो टमकटुइयां मार रही है। अभी इस जमीन जैसे सैयारे और इससे बड़े सैयारे इस फजा के अंदर हजारों की तादाद में मौजूद हैं जहां तक उनकी रसाई नहीं हुई है। इसीलिए यह नहीं कोई कह सकता कि अल्लाह तबारक ने जन्नत के कितने दर्जे रखे हैं और उन दर्जात के अंदर कितना फासला है। एक मिसाल दी है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि सिर्फ वो 100 दर्जे जो मुजाहिदीन के लिए अल्लाह तबारक ने तैयार कर रखा है उनमें से एक दूसरे के बीच में कितना फासला है, जितना जमीन और आसमान के बीच में फासला है।
इसीलिए तो अल्लाह ताला फरमाता है साबिकु इला मगफिरति मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्धुहा अर्धिस समाई वल अर्ध, बढ़ो अल्लाह ताला की उस मगफिरत और रहमत और जन्नत की तरफ जिस जन्नत की पहनाई जमीन और आसमान के बीच में जितनी कुशादगी इतनी है। तो जन्नत के एक दर्जे से दूसरे दर्जे के दरमियान कितना फासला है यह कुछ कहा नहीं जा सकता। तीसरी चीज यह है कि जन्नत के दर्जे कितने हैं यह भी कुछ नहीं कहा जा सकता है। 100 दर्जे तो हदीस में उनका जिक्र है जो अल्लाह ताला ने सिर्फ मुजाहिदीन के लिए तैयार कर रखा है, और बाकी दूसरे दर्जे जो हैं इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। अलबत्ता यह देखना है कि जन्नत का सबसे ऊंचा दर्जा कौन है और उस मकाम पर कौन सा शख्स फायज होगा, और सबसे नीचा दर्जा कौन है और उसकी हैसियत हमारे दुनिया के लिहाज से क्या है। जन्नत का सबसे ऊंचा दर्जा वो है जिसे हदीस शरीफ के अंदर अल वसीला कहा गया है। क्या कहा गया है? अल वसीला। अजान की दुआ हमें से हर शख्स को याद है ना, अल्लाह के रसूल क्या फरमाया, जब मुअज्जिन अजान दे तो तुम भी वैसे ही कहो जैसे वो कहता है, फिर मेरे लिए पर दुरूद सलाम भेजो और मेरे लिए अल्लाह तबारक व ताला से वसीला तलब करो। वसीला तलब करो इसलिए कि वसीला जन्नत में एक मकाम है, एक दर्जा है, एक मंजिला है जो अल्लाह तबारक व ताला के सिर्फ एक बंदे को मिलने वाला है, और मैं तवक्को रखता हूं कि वो किसको मिलेगा, मुझे मिलेगा यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तो सबसे ऊंचा दर्जा जन्नत का कौन सा है? वसीला है, जो किसको मिलने वाला है? हमारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलने वाला है। चुनांचे मुस्नद अहमद के अंदर हजरत अबू सईद खुदरी रदियल्लाहु तआला अन्हु की रवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अल वसीलतु दरजतुन इंदल्लाहि लैस फौकहा दरजा। वसीला अल्लाह तबारक व तआला के नजदीक जन्नत में एक ऐसा दर्जा है कि उसके ऊपर कोई मकाम नहीं है। तुम लोग हमारे लिए अल्लाह तबारक व तआला से उस मकाम के हासिल होने की दुआ करो कि अल्लाह ताला वो हमें मकाम दे दे, और जो मेरे लिए उस मकाम के हुसूल की दुआ करेगा तो अल्लाह ताला उसे क्या देगा? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत उसके लिए हक और साबित हो जाएगी। ये तो सबसे ऊंचा दर्जा है किसका? जन्नत में जो मिलने वाला है। और सबसे हल्के दर्जे का दर्जा कौन है? सबसे हल्का दर्जा कौन है जन्नत का? दुनिया से 10 गुना ज्यादा होगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने मुस्लिम शरीफ के अंदर मुगीरा इब्न शोबा रज़ियल्लाहु अन्हु की रवायत है, मूसा अलैहिस्सलाम ने सवाल किया ऐ अल्लाह तबारक व तआला सबसे हल्का दर्जे का जन्नती कौन है? सबसे हल्का दर्जे का जन्नती कौन है? तो अल्लाह तबारक व तआला ने जवाब दिया कि हुवा रजुलुन, वो एक ऐसा शख्स है जो उस वक्त आएगा जबकि सारे के सारे लोग जन्नत में दाखिल हो चुके होंगे। अल्लाह ताला हम में से हर शख्स को जन्नत में दाखिला नसीब फरमाए, हर शख्स को ये तौफीक बख्शे कि वो शख्स ऐसा अमल करे कि अल्लाह तबारक व तआला की जन्नत में जाने का हकदार हो। तो अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि एक ऐसा शख्स है जो उस वक्त जन्नत के करीब आएगा जबकि सारे के सारे लोग जन्नत में दाखिल हो जाएंगे और अपने अपना मकाम और अपनी अपनी जगह ले लेंगे। जब वो आएगा तो अल्लाह ताला उसे फरमाएगा कि जा तू भी जन्नत में दाखिल हो जा। तो जन्नत उसके सामने इस तरीके से पेश की जाएगी गोया कि बिल्कुल पुर है, उसमें कोई जगह नहीं है। वो कहेगा ऐ अल्लाह तबारक व तआला अब मैं जाऊँगा कहाँ, मैं कहाँ जाऊँ, लोगों ने अपनी अपनी जगहों पर कब्जा कर लिया है, अब मेरे लिए तो कोई जगह ही बाकी नहीं जन्नत में। अल्लाह तबारक व तआला उससे कहेगा कि तुझे अच्छा ये बता, क्या तुझे दुनिया का जो एक बादशाह था, दुनिया का जो एक बादशाह था बड़े से बड़ा बादशाह, उसकी बादशाहत के मुताबिक जन्नत में तुझे जगह मिल जाए? वो कहेगा ऐ अल्लाह ताला मैं इसके ऊपर राजी हूं, मैं इसके ऊपर राजी हूं। अल्लाह ताला फरमाएगा तुझे उतना मिलेगा, उतना और मिलेगा, उतना और मिलेगा,
उतना और मिलेगा, उतना और मिलेगा। जब पांचवी जाबार अल्लाह तआला फरमाएगा उतना और मिलेगा, यानी दुनिया के अजीम बादशाह के पांच गुना, वो कहेगा ए अल्लाह तआला बस बस मैं इस पर राजी हूं, मुझे यही इतना चाहिए, मुझे यही इतना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा इतना तुझे मिलने ही वाला है और इसका दस गुना ज्यादा और तुझे मिल रहा है। तो ये है सबसे हल्के दर्जे का जो जन्नती होगा उसे ये कुछ मिलने वाला है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फरमाया कि ऐ अल्लाह तबारक व तआला जब ये है उन लोगों को मिलने वाला सबसे हल्के दर्जे को है, बल्कि अल्लाह तआला उसे और मजीद कहेगा कि तुझे सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि जो चीज तुझे तेरी ख्वाहिश होगी वह भी तुझे मिल जाएगा, जो तेरे दिल में खटकेगा वह भी तुझको मिलने वाला है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम सवाल किया ऐ अल्लाह ताला फिर जो सबसे ऊंचे मिलने वाले हैं उनको क्या मकाम हासिल होगा? अल्लाह ताला फरमाएगा हाँ हमने अपनी असल जन्नत तो उन्हीं के लिए बनाई ही है, उनकी करामत को हमने अपने हाथों से गाढ़ा है और उसके ऊपर मुहर लगा दी है, उन्हें उसमें वो चीज़ मिलने वाली है जिसको ना तो किसी कान ने सुना है, ना किसी आँख ने देखा है और ना ही किसी के दिल के अंदर वो बात खटकी है। तो ये है जन्नत का सबसे हल्के दर्जे का और सबसे अदना दर्जे का, सबसे आला दर्जे का। एक और हदीस के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सबसे हल्का दर्जे का जन्नती जो होगा अल्लाह तबारक व ताला उसके लिए 1000 खादिम रखेगा। कितना? 1000 खादिम, और हर खादिम एक का जो अमल होगा वह दूसरे के अमल से मुख्तलिफ, एक काम पर एक खिदमत पर दो खादिम नहीं होंगे। ये सबसे हल्का दर्जे का खादिम होगा, जो सबसे आला दर्जे हैं वो। लेकिन जरा थोड़ा सा यहीं पर रुक करके हम देख लें कि जन्नत और ये जन्नत के ये दर्जा सिर्फ तमन्नाओं से हासिल होने वाले नहीं हैं, ख्वाहिशात से हासिल होने वाले नहीं हैं। ये कब हासिल होंगे? नेक अमल करने से, जैसा कि अभी आपके सामने आयत पढ़ी वल्लज़ीन आमनु व अमिलु स्सालिहाति उलाइक लहुमुद दरजातुल उला। वो लोग जो ईमान ले आए और नेक अमल किए उन्हें आला मकाम मिलने वाला है, कहाँ? जन्नत में। तो वो कौन कौन से आमाल उमूमी तौर पर हैं, खसूसी तौर पर हैं, जिनसे एक बंदा अगर कोशिश करे तो अल्लाह ताला उसे जन्नत में आला मकाम दे सकता है, और ये कोई मुश्किल काम नहीं है। सिर्फ इंसान को अमल के मैदान में कूद जाने की देरी है। अगर इंसान कूद जाए अपनी ख्वाहिशात को छोड़ करके तो अल्लाह ताला उसे ये मकाम देने वाला है। पहला वो शख्स जिसे ये मकाम आसानी से हासिल हो जाएगा वो अल्लाह ताला के रास्ते में शहीद होने वाला है, अल्लाह ताला के रास्ते में अपने आप को कुर्बान कर देने वाला है। इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है मुसनद अहमद वगैरह में कि शहीद को 6 या 7 चीज़ें ऐसी मिलने वाली जो आम लोगों को नहीं मिलेंगी। पहली चीज़ क्या है कि अल्लाह तबारक व तआला उसके खून गिरते ही उसके गुनाहों को माफ़ कर देता है। जैसे वो शहीद होता है अल्लाह ताला उसे उसका मकाम जो है वो दिखा देता है, अल्लाह ताला उसे कब्र के अजाब और फितने से महफूज रखता है। और यह है कि अल्लाह तबारक व ताला उसके 70 या 72 हुरईन से उसकी शादी करेगा। इसी तरीके से वो यह है कि अपने घर के 80 या 70 आदमियों की वो शफाअत करेगा। तो ये वो मकाम शहीद का है जिन्हें अल्लाह ताला ऊंचा मकाम देने वाला है। इसी तरीके से वो दो आदमी जो सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला के लिए एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, और ये काम कोई मुश्किल नहीं है। दुश्मनी किसी से है तो किस लिए है? अल्लाह ताला के लिए। और दोस्ती है तो किसके लिए है? अल्लाह तबारक ताला के लिए। वो अल्लाह का नेक बंदा है इसलिए हम उससे मोहब्बत रखते हैं, चाहे हमारा रिश्तेदार है या हमारा रिश्तेदार नहीं है, हमारे मुल्क का है या हमारे मुल्क का नहीं है, हमारा उससे कोई काम है या हमारा उससे कोई काम नहीं है, हमारा उससे कोई फायदा है या हमारा फायदा नहीं है। अगर कि वो मेरे साथ जुल्म करता है, नादानी की बुनियाद पर बुरा हमें कहता है, लेकिन चूंकि वो अल्लाह का नेक बंदा इसलिए उससे मैं मोहब्बत करता हूँ। और ये वो मकाम है जो बड़ी मुश्किल से इंसान को हासिल होता है।
दुनिया की हर किस्म की लालच और हर किस्म की ख्वाहिश जब तक इंसान छोड़ नहीं देगा, यह मकाम इंसान को हासिल होने वाला नहीं है। आज मौलवी साहब से बड़ी अच्छी दोस्ती रहती है, लेकिन किसी बात पर थोड़ा सा इख्तलाफ हो गया तो सारा मामला खत्म हो जाता है। इसका मतलब है कि अल्लाह के लिए मोहब्बत नहीं थी, ये अल्लाह के लिए मोहब्बत नहीं थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है क्या कि वो लोग कयामत के दिन अल-मुतहाबून फी जलाली, वो लोग जो मेरी वजह से एक दूसरे से मोहब्बत करने वाले हैं, लहुम मनाबिर मिन नूरिन, उनके लिए मैं नूर के मिंबर मुतय्यन करूंगा, और उनसे अंबिया और शुहदा लोग भी उन पर रश्क करते होंगे, उन पर रश्क करते होंगे। तो वो लोग जिन्हें ऊंचा मकाम मिलने वाला है वो लोग हैं जिन्हें जो अल्लाह ताला के लिए मोहब्बत करते हैं और अल्लाह ताला के लिए दुश्मनी करते हैं। और एक और मकाम है जिसे हम और आप आसानी से हासिल कर सकते हैं, वो क्या है, यतीमों मिसकीनों बेवाओं की खबरगीरी करने वाला, यतीमों मिसकीनों और बेवाओं की खबरगीरी करने वाला, जिस तरीके से अपने बीवी बच्चों की खबरगीरी करता है, पास में पड़ोस में कोई बेवा औरत है उसकी भी निगरानी करता है, यतीम बच्चा है उसकी भी निगरानी करता है। यहाँ हम कुछ करते हैं कब, जबकि हमारे अपने काम से बिल्कुल फारिग हो जाते हैं, तो ये असल निगरानी ही करना। असल ये है कि अपना जेब काट करके अपना पेट काट करके जिस तरीके से अपनी बीवी के लिए ईद का जोड़ा बनवाता है, इसी तरीके से एक पड़ोस में जो बेवा औरत है उसके लिए भी ईद का जोड़ा बनवाए। जिस तरीके से कर्जा लेकर के यहां से अपने भी बच्चों के लिए पैसा भेजता है, ऐसे उनके लिए भी भेजे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमान है मुस्लिम शरीफ में कि अस्साई अल अरमलते वल मिस्कीन, मिस्कीन और बेवा औरत की निगरानी करने वाला, उनके लिए कमाने वाला, उनके लिए कोशिश करने वाला, अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद करने वालों की तरह है। एक दूसरी हदीस जो मुस्लिम शरीफ में है, अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया कि मैं और यतीम की परवरिश करने वाला दिन क़यामत में जन्नत में इस तरीके से होंगे। और मालूम है कि अल्लाह के रसूल का क्या मकाम होगा, क्या मकाम हासिल होगा। इसी तरीके से नेक और सालेह औलाद अगर किसी की मर जाए तो उस पर सब्र करने वाला, बल्कि यह कह लीजिए कि सब्र करने वाला नहीं बल्कि नेक और सालेह औलाद, नेक और सालेह बच्चों की सही तरबियत करने वाला, अपने बच्चों की सही तरबियत करने वाला, जहां तक तरबियत का मामला है, खिलाने का मामला है, पिलाने का मामला है, कपड़े का मामला है, यह तो हर आदमी अपने बच्चों के लिए कर लेता है, ये तो रंडी भी अपने बच्चों के लिए कर लेती है, जहां तक मामला, ये कोई बहादुरी नहीं है। बहादुरी ये है कि इंसान अपने बच्चों को सही तौर पर दीन के रास्ते पर लगाए। एक काफिर है अपने बच्चों को डॉक्टर और इंजीनियर बना लेता है। असल बहादुरी ये है कि जाहिर में देखता रहे कि हां भाई इसके अंदर तो पैसा कमाने वाला है, लेकिन मेरा बच्चा नेक और सालेह है, इस दुनिया से जाने के बाद सोचता है मेरे लिए दुआ करे, उसकी आखिरत बन जाए चाहे उसकी दुनिया बने या ना बने। असल बहादुरी तो यह है, सिर्फ खिला लेना पिला लेना और पहना लेना यह कोई बहादुरी नहीं, बच्चों के तो हर आदमी कर लेता है। बच्चे को खिलाने पिला लेना इस पर भी सवाब है, मैं नहीं कहता नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, बल्कि अगर अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक सवाब की नीयत रखे तो अपने बीवी बच्चों के मुंह में जो लुकमा डालता है इस पर भी अल्लाह में अजर देता है। लेकिन मामला यह है कि असल जो दर्जात मिलने वाले हैं वो किसके ऊपर हैं, कि बच्चा लो इंसान अपने नेक और सालेह औलाद इस दुनिया से छोड़ करके जाए जो इस बात के लायक हों कि उसके लिए दुआ करें। जब खुद नमाज ही नहीं पढ़ेंगे दुआ कहां से करेंगे, खुद रोजा नहीं रखेंगे दुआ कहां से करेंगे, खुद कुरान पढ़ना सीखा ही नहीं, कुरान पढ़ते ही नहीं है, तो दुआ क्या करेंगे बच्चों के लिए, है बात कि नहीं बात है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है मुस्नद अहमद के अंदर कि अल्लाह तबारक व तआला जन्नत में एक बंदे का मकाम बुलंद करेगा, आज इस मकाम पर है कल दूसरे मकाम पर पहुंच गया, परसों दूसरे मकाम पर पहुंच गया, तो वो कहेगा अय अल्लाह तबारक व तआला आखिर ये मुझे मकाम कैसे हासिल हो रहा है,
किस वजह से आपने मेरा दर्जा बढ़ा दिया? अल्लाह ताला फरमाएगा कि बिस्तिगफारी वलादी का लका, तेरा बेटा तेरे लिए मगफरत की दुआएं कर रहा है। देखिए आलम बरजख के अंदर भी अल्लाह तबारक ताला जो है उसका मकाम बुलंद कर रहा है, तेरा बेटा तेरे लिए मगफरत की दुआएं कर रहा है, तेरे दर्जात की बुलंदी की दुआएं कर रहा है, इसलिए तेरा मकाम है आगे ऊपर बढ़ाते जा रहा हूं। तो अर्ज करने का मकसद यह है कि जन्नत में जिस तरीके जो सबब जो आमाल दर्जात की बुलंदी के बनते हैं उनमें से एक यह भी है कि नेक और सालिह औलाद इस दुनिया में छोड़ करके रुखसत हो। इसी तरीके से बहुत आसान काम है, ये ना कहें कि ऊंचे दर्जा सिर्फ नबियों और सालिहीन और बड़े बड़े लोगों को मिल सकते हैं, हम लोगों को नहीं मिल सकते, उन्हें तो मिलेंगे ही इंशाअल्लाह, लेकिन हम भी अगर मैदान में उतरें अमल करें तो अल्लाह तआला हमें भी महरूम नहीं रखेगा। कुरान मजीद की तिलावत करने वाला, कुरान मजीद की तिलावत करने वाला सिर्फ रमज़ान में नहीं कि रमज़ान में लोग मुसाहब ढूंढ फिरते हैं, है कि नहीं है, और जहाँ रमज़ान ख़त्म हो गया साल भर जो है गुड बाई करके उसे एक ताक के ऊपर रख दे, उसे कोई पढ़ता ही नहीं, ऐसा नहीं, बल्कि हमेशा कुरान की एहतमाम करने वाला, उसे पढ़ने वाला, उसे सीखने वाला, उसे समझने की कोशिश करने वाला कितने लोग हैं जो आज 10 साल पहले से उन्हें 15 सूरतें याद थीं, आज आकर के शायद घर करके 10 ही रह गई, होता है कि नहीं होता है? कितने लोग हैं अगर 10 साल पहले उन्हें 5 सूरतें याद थी तो 10 साल के बाद उनके हिफ्ज के अंदर कोई इजाफा नहीं हुआ है, होता है नहीं होता है? तो यह चीज जन्नत में दर्जात हासिल करने का सबब नहीं बनेगी, बल्कि हमेशा ज्यादती रहे, तिलावत बराबर करता रहे, सीखता रहे, उसके माने को समझने की कोशिश करता रहे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुने इब्न माजा और सुने अबू दाऊद वगैरह के अंदर है कि साहिब कुरान से कहा जाएगा, अल्लाह ताला फरमाएगा कि तू पढ़ता जा और चढ़ता जा, पढ़ता जा और चढ़ता जा, तेरा वो मकाम है जहां कुरान मजीद की आखिरी आयत खत्म हो जाएगी, कुरान मजीद की आखिरी आयत जहां पर खत्म होगी वो तेरा मकाम है। तो ये चंद बातें आपके सामने वो हमने रखी जिसके जरिए से इंसान जन्नत के अंदर आला मकाम हासिल कर सकता है। अब और चलते हैं जन्नत से मुतालिक, जन्नत के अंदर खाना और पीना, जन्नत में खाना और पीना, जाहिर बात खाना और पीना भी मिलेगा। देखिए इंसान दुनिया में जितनी नेमतों के अंदर है अल्लाह ताला आखिरत में वो सारी नेमतें उसे अता फरमाएगा, खाना है, पीना है, उठना है, बैठना है, जियारत करना है, हत्ता कि बाजार जाना भी नसीब फरमाएगा अल्लाह ताला जन्नत के अंदर। अभी उसका जिक्र आएगा आपके सामने, कुछ लोग होते हैं बाजार जाने का बड़ा शौक रहता है, खरीदना वरीदना कुछ नहीं रहता लेकिन बस घूमने टहलने के लिए चले जाया करते हैं, हत्ता कि कुछ लोग जो गाने के शौकीन हैं अल्लाह ताला जन्नत उन्हें गाना भी सुनाएगा। तो दुनिया में जो चीजें इंसान नेमत और बेहतर समझता है उसे जन्नत में भी वो चीजें मिलने वाली हैं। तो जाहिर बात दुनिया के अंदर खाना और पीना बड़ी अहम चीज है, तो अल्लाह ताला उसे खाना और पीना भी दुनिया के अंदर नसीब करेगा। हालांकि इसलिए नहीं खाएंगे कि उन्हें भूख महसूस होगी, इसलिए नहीं खाएंगे उन्हें प्यास लगेगी, इसलिए कि भूख और प्यास एक कमी है, एक नक्स है, एक तकलीफ है, और दुनिया इस किस्म की हर चीजों से पाक है, जन्नत है, जन्नत जो है इस किस्म की हर चीजों से पाक है। तो इसलिए नहीं, बसा औकात आप खुद भी देखें, बसा औकात इंसान पेट भरा रहता है लेकिन कोई लजीज चीज आती है के लिए खा लेता है, यही होगी दुनिया जन्नत के अंदर, जन्नत के अंदर यही होगी। आप अभी 3 किस्म के खाने रखे हैं, पेट भर गया है, लग रहा है ये चाहिए, उसमें से थोड़ा सा ले लिया, भूख और प्यास लगेगी नहीं लेकिन चाशनी के लिए इस्तेमाल करेगा। जो किस्म के फल चाहेगा जिस अल्लाह तआला इरशाद फरमाएगा वफा के मा यश्तहून, वफा किया उन्हें जिस किस्म का फल पसंद करेंगे वो, और उन्हें जिस किस्म की उन्हें ख्वाहिश होगी, जिस किस्म की चिड़ियों की उन्हें ख्वाहिश होगी,
तबारक व ताला उस की ऐसी ख्वाहिश रखती है कि जो खाना हमेशा हमेशा रहेगा, कभी कम होगा, उसका खाना हमेशा हमेशा रहेगा, कभी खत्म होने वाला। पीने की चीजें जो हैं, बाद चश्मों के एक चश्मा ऐसा होगा जिसमें जंजबील की जानते हैं सोंठ इसमें उसकी मिलावट होगी। वो यस्कौन मिन कासिन कासिन जबीला, अरे उनको मिलेंगे पीने के लिए गिलास रहेगा जबील के, कभी कपूर की मिलावट होगी। और देखिए जंजबील और सोट की तासीर क्या है, आपको अगर ख्वाहिश है ऐसी चीज पीने की जिसकी ठंडी है आपको, और अगर ऐसी ख्वाहिश आई नहीं है बिहार इबाद और कभी उन्हें जंजबील की मिलावट की, और एक तो लोगों को ऐसी ऐसा शराब और ऐसा पानी मिलने मिलावट होगी वो अल्लाह के नेक और मुत्तकी जैसे हो मिजाज हो मिन तस्नीम आईन मुकर्रबून, अल्लाह के मुकर्रब बंदे हैं उन्हें तस्नीम की मिलावट से मिलने वाला है। अब एक चीज है शराब मिलेगी, लेकिन वहां की शराब तीन चीजों से खाली होगी। एक तो यह है कि ना तो उसके अंदर बदबू पाई जाएगी, शराब बदबू रहा करती है कि नहीं, कितनी अच्छी भी शराब हो उसके अंदर एक बदबख्ती है इंसान की, एक चीज बदबू कर रही उसको पीता है। और दूसरी चीज है कि उसके अंदर कड़वाहट रहती है, उसका मजा भी हालांकि जब पैर जाता है तो गले को फाड़ हुआ जाता है, बड़ी चीजें इधर उधर की ला करके मिलाते हैं लेकिन उसकी असली बदबू खत्म नहीं होती और ना उसकी कड़वाहट खत्म होती। इसीलिए बसाओ का इंसान शराब पीता है तो उसे और आती है, कहीं भी करता है, यह इस बात की दलील है कि उसका मैदा इसको कबूल करने के तैयार नहीं है, लेकिन चूंकि शैतान जो है बरगलाता है इसलिए इंसान पीता है उसको। और तीसरी चीज दुनिया की शराब के अंदर तीसरी बुराई है कि पी लेने के बाद इंसान अपने होश के अंदर बाकी नहीं रहता। इसीलिए जमाने जाहिलियत में जब लोग कुफ्र पर थे तो बहुत से लोगों ने शराब इसीलिए छोड़ दिया था कि शराब इंसान की अक्ल को खत्म कर देती है। कुफ्र की हालत पर होने के बावजूद वो कहा करते थे कि अल्लाह ने मुझे अक्ल की नेमत अदा की है, मैं वो चीज क्यों इस्तेमाल करूं जिससे मेरी अक्ल जाती रहे। तो दुनिया के अंदर जो शराब है उसके अंदर ये तीन कमियां बड़ी अहम पाई जाती हैं। पहली कमी क्या है कि उसमें बदबू होती है, दूसरी कड़वाहट होती है, और तीसरी क्या है उसके पीने से इंसान अपने अक्ल को। और जन्नत की शराब ऐसी होगी कि इसके अंदर कोई ऐसी पी बड़ी लज्जत होगी, बड़ी खुशबू उसके अंदर होगी, और उसके पीने से इंसान को बड़ा सुकून महसूस होगा, वो इंसान कभी बेहोश और पागल नहीं बनेगा, है कि नहीं। वअनहारुम मिन खमरिल लज्जतिल शारिबीन, जन्नत के अंदर एक समुंदर ही है शराब का, एक नहर बह रही है शराब की, लज्जतिल शारिबीन, जिसके अंदर पीने वाले के लिए लज्जत है, उसमें लज्जत है कि नहीं, उसके अंदर बदबू नहीं है, बदमजा नहीं, बल्कि क्या है लज्जतिल शारिबीन। وَيُطَافُ عَلَيْهِمْ بِكَاسٍ مِّن مَّعِينٍ بَيْضَاءَ لَذَّةٍ لِّلشَّارِبِينَ, सफेद होगी वो शराब, लज्जतिल शारिबीन, पीने वालों के लिए उसमें लज्जत है, ला फीहा गौलुन वला हुम अनहा युनज़फून, ना तो उसके अंदर गौल कुहूल बदमजगी है और ना ही उसके पीने वाले इंसान अपने होश को खो बैठेंगे, ऐसा नहीं होने वाला है। तो जन्नत की शराब की ये खूबी है। अच्छा, अब आप एक सवाल करेंगे और एक आपसे भी सवाल है, देखें कौन इसको याद रखता है। जन्नत में सबसे पहली वो क्या चीज है जो खाने को मिलने वाली है, या ये कहिए जन्नतियों का नाश्ता किससे अल्लाह तआला कराएगा सबसे पहले,
ना नहीं, ये कुछ करीब आए हैं लेकिन पूरा नहीं आ पाए हैं अभी। अबू याकूब नहीं, ये करीब आए हैं अबू याकूब, और बहुत करीब आए हैं लेकिन थोड़ी सी कमी रह गई है। नहीं ना, मछली है, कलेजा सही है लेकिन कलेजा नहीं है। आप लोग जो है जरा अंदाजा लगाएं, जो कलेजी रहा करती उसके किनारे एक छोटा सा टुकड़ा रहा करता है, वो कलेजे खून तो है ही, वो मुकम्मल तौर पर कलेजी मुकम्मल तौर पर खून है, वो है ना, थोड़ा सा एक टुकड़ा रहा करता है, उसको अरबी में जायदा कहते हैं। तिल्ली तो इतनी बड़ी रहा करती है, एक छोटा सा टुकड़ा उसके लटकता रहता है। हाँ जी, हाँ जी, नहीं नहीं वो तो दिल तो बड़ा रहता है, एक छोटा सा। आप अंदाजा लगाएं, वो कभी कभी जो है वो गोश्त काटने वाले उनके साथ गिर भी जाता है, और कभी देखें तो इतना लटकता रहता है, जिसको अरबी में जायदा कहते हैं। उसको अरबी में क्या कहते हैं? जायदा कहते हैं। तो सबसे पहले नाश्ता जो मिलने वाला है वो क्या है? वही जायदा है, कलेजी से बड़ा हुआ जो हिस्सा है उसी से उनका नाश्ता होगा, और खाना एक बैल होगा जो जबह किया जाएगा, एक बैल होगा जो जबह किया जाएगा, उसी के गोश्त का खाना मिलेगा। जो कहां चल रहा है? इस दुनिया में नहीं बल्कि जन्नत में, जन्नत की नेमतें खा रहा है, तो कितना कितना लज्जतदार होगा। चुनांचे मुस्लिम शरीफ में हजरत थौबान रजी अल्लाह तआला की रवायत है कि एक यहूदी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहता है कि ए अबुल कासिम, ये बताइए जन्नती जब जन्नत में दाखिल होंगे तो सबसे पहले तोहफा उन्हें क्या मिलने वाला है, क्या नाश्ता उन्हें मिलने वाला है? तो आपने फरमाया ज़ियादतु कबदिल हूत, मछली के कलेजी के सामने जो ज्यादा है, ज्यादती थोड़ा टुकड़ा है, वही उसे उनका नाश्ता होने वाला है। तो फिर वो फरमाता है उसके बाद उनका गिज़ा क्या होगी, खाना क्या होगा उसके बाद, करना दोपहर के बाद दोपहर का खाना कब मिलेगा? तो आपने फरमाया उनके लिए जन्नत का एक बैल ज़बह किया जाएगा, एक बैल ज़बह किया जाएगा जो जन्नत के इर्द गिर्द रह करके वहीं से खाता पीता है, और फिर उस पर पीने के लिए क्या चीज़ मिलेगी, पीने के लिए क्या चीज़ मिलेगी? अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि वो चश्मा जो सलसबीर है वो सबसे पहले चीज पीने को जन्नत मिलेगी। तो उस यहूदी ने कहा कि आपने ये बात सच कही है, हालांकि आप उसके तस्दीक के मोहताज नहीं थे। ये इसका मतलब है कि ये चीज उनकी किताबों के अंदर भी पाई जा रही है। अच्छा, एक और चीज है, आप लोग कहें कि जन्नती जब खाना खाते हैं तो जो आदमी खाना कहता है उसे पेशाब की जरूरत भी पड़ती है, उसे पैखाने की जरूरत पड़ती है, उधर नहीं होगा तो कहाँ जाएगा सारा? हवा खुलेगी तो ये भी बात, हवा खुलेगी तो बदबू आएगी। हाँ, डेकार और पसीने, ये दो जरिए से वो मामला खत्म हो जाएगा, डेकार के जरिए और पसीने के जरिए से वो मामला खत्म हो जाएगा। क्यों? इसलिए कि ये गंदगी है और जन्नत के अंदर गंदगी नहीं पाई जाती। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि पहली जमात जो जन्नत में दाखिल होगी उनकी शक्ल 14वीं रात के चांद की तरीके से होगी, चमक रही होगी। ला यबसुकून फीहा, वो जन्नत में थूकेंगे नहीं, वला यंतखितून, उनको बलगम नहीं आएगा। ग़िज़ा के अंदर कुछ फर्क पड़ जाए तो बलगम आना शुरू होता है, ना तो वह उसमें थूकेंगे ना उन्हें बलगम आएगा, और उनके फजलात दूसरी हदीसत में क्या है कि वो पसीना और डिकार की शक्ल में खत्म हो जाएंगे। चुनांचे एक यहूदी आता है और कहता है कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जरा मुझे आप ये बताइए कि आप ये समझते हैं कि जन्नत में लोगों को खाने और पीने को मिलेगा, और जो आदमी खाता और पीता है उसे कज़ाए हाजत की भी ज़रूरत होती है, और ये गंदगी है और जन्नत गंदगी से पाक है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उनकी कज़ाए हाजत क्या है? पसीना निकलेगा, दुनिया पसीना निकलता तो उससे बदबू होती है, और डेकार आएगी, दुनिया में डेकार आती है तो प्याज खाया है तो बदबू आती है, जैसा खाना खाया वैसे बदबू उसके मुंह से
आएगी, लेकिन जन्नत में जब डिकार आएगी तो उससे क्या मिलेगा इंसान को? मुश्क जैसी खुशबू मिलेगी। आप सब फरमाया कि एक बार डिकार लेगा तो उसका पेट दोबारा क्या है, बिल्कुल बराबर हो जाएगा, बिल्कुल जिस तरीके से बगैर खाए हुए रहता इंसान बराबर हो जाया करता है। जन्नत के अंदर जो बर्तन मिलेंगे खाने के लिए वो सोने और चांदी के होंगे। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी की रवायत है कि अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया कि ये बर्तन काफिरों के लिए दुनिया में हैं और मोमिनीन को जन्नत में मिलने वाले हैं। और ये चीज़ जो दुनिया की चांदी है और दुनिया का सोना है ये उससे मुख्तलिफ होंगे, बल्कि अल्लाह तआला एक ख़ास बर्तन बनाएगा, चांदी भी होगी और शीशा भी रहेगा। यानी चांदी अगर है तो वो शफाफ नहीं है और शीशा है तो चांदी की चमक उसमें नहीं है ना, लेकिन अल्लाह ताला एक ऐसे मादे से तैयार करेगा कि चांदी और शीशा उसके अंदर दोनों पाए जा रहे हैं, चांदी भी है और शीशा भी है। चुनांचे अल्लाह ताला इरशाद मता मुतअज्जिल ये कुरान मजीद में है, वयुताफु अलैहिम बिसिहाफिन मिन ज़हबिन व अकवाबिन وفيها ما تشتهيه الانفس وتلذ الاعين وانتم فيها خالدون। يطاف عليهم उनके ऊपर सोने की तश्तरियां होंगी और सोने के गिलास होंगों का दौर चलता होगा और उसमें जन्नत में उनको हर वो चीज मिलेगी जिसकी वो ख्वाहिश करेंगे और जिसकी उन्हें तमन्ना होगी। सूरह अद्दहर के अंदर अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है वयुताफु अलैहिम बिआनियतिन मिन फिद्दतिन व अकवाबिन कानत कवारीरा कवारीरा मिन फिद्दतिन कद्दरूहा तकदीरा। तो उनके ऊपर चांदी वयुताफु अलैहिम बिआनियतिन मिन फिद्दा चांदी के बर्तनों का दौर चलेगा, कानत कवारीरा और गिलास भी होंगे और गिलास किसके होंगे, वो शीशे के होंगे। कैसा शीशा? कवारीर मिन फिद्दा, वो शीशा जो चांदी के साथ मिला हुआ होगा, ये चीज़ उनको मिलने वाली है। इसी तरीके से अब आगे बढ़ते हैं, खाने के अलावा जन्नतियों को उसमें लिबास क्या मिलने वाला है। दुनिया के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिनीन के ऊपर जिस किस्म का लिबास हराम करार दिया है वो लिबास जन्नत में उन्हें मिलने वाला है। मिसाल के तौर पर मर्दों के ऊपर रेशम हराम है, मर्दों के ऊपर रेशम हराम है, और रेशम एक ऐसा मादा है कि उतना बेहतर मादा इंसान के जिस्म के मुनासिब और कोई नहीं है, इतना नर्म हो, इसीलिए रेशम मर्दों के ऊपर हराम है। लेकिन अगर किसी मर्द को एलर्जी और हसासिया और खुजली है, एलर्जी हसासिया और खुजली है, तो अल्लाह तबारक ने ऐसी शक्ल में ऐसी सूरत में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रेशम पहनने की इजाज़त दी है, इसलिए कि जिस्म के ऊपर इस वक्त बड़ा ही मुनासिब वो लगता, बड़ा ही नर्म और बड़ा ही मुलायम हुआ करता है। अब अगर कोई चीज़ इससे भी बेहतर है, जिस्म के लिए आरामदेह है, तो अल्लाह ताला जन्नत में वो भी इंसान को अता फरमाएगा। लेकिन अमूमी तौर पर जन्नतियों का लिबास क्या होगा? रेशम का होगा। आगे बतलाऊँगा कि दुनिया के अंदर जो चीज़ें इंसान को हैं और जन्नत में मिलने वाली हैं वो सिर्फ नाम के अंदर तशाबो है, लेकिन कैफियत दोनों की बिल्कुल अलग अलग हैं। आप खुद गौर कर लीजिए, एक बाग में आप जाएं, आम का बाग हो और अमरूद का बाग हो, एक दरख्त होगा उसका आम कितना लजीज होता है और एक दरख्त होगा उसका आम कितना खट्टा हुआ करता है, होता है ना। इसी तरीके से हालांकि आम दोनों हैं, एक ही पानी से दोनों की सिंचाई हो रही है, एक ही मौसम में दोनों पैदा हो रहे हैं, लेकिन दोनों की लज्जत में बड़ा फर्क है। नाम एक है, दरख्त एक ही तरह का है। इसी तरीके से दुनिया के अंदर जो चीजें हैं आखिरत में जो मिलेंगी तो सिर्फ मुशाबहत नाम में है। मुशाबहत किस में है? नाम में है, हकीकत में कोई मुशाबहत दोनों के अंदर नहीं पाई जाती। तो उनको जो लिबास मिलने वाला है वो क्या है? रेशम है। अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है युहल्लौन फीहा असाविर मिन फिद्दतिन वलुलुआ वलिबासुहुम फीहा हरीर। उन्हें अल्लाह तबारक व तआला सोने और मोतियों के कंगन पहनाएगा। इस दुनिया के अंदर मर्दों के ऊपर चांदी और सोना क्या है? हराम है।
है कि नहीं, लेकिन आखिरत में अल्लाह ताला जो है जिसको चाहेगा जैसा जेवर जिसकी ख्वाहिश होगी वो जेवर उसको सोने और चांदी के, और दुनिया के सोना और चांदी नहीं बल्कि कहाँ के सोना और चांदी, जन्नत के सोना और चांदी उसे पढ़ने की पहनने के लिए मिलेंगे। तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है युहल्लौन फीहा मिन असाविर मिन ज़हब वलूलुआ, उन्हें पहनाया जाएगा चांदी सोने के कंगन पहनाए जाएंगे, वलूलुआ और मोती पहनाए जाएंगे, वलिबासुहुम फीहा हरीर और उनका लिबास क्या होगा, रेशम का होगा। और ये रेशम अजीब किस्म का होगा, अव्वलन तो रंग उसका जो होगा वो सब्ज होगा, उसका रंग क्या होगा सब्ज होगा। और दो किस्म के रेशम मिलेंगे, एक रेशम का धागा बड़ा ही बारीक होगा और एक रेशम ऐसा होगा जिसका धागा मोटा होगा, जिसे गांधी हमारे यहां चलता है होता ना लीडर लोग जो एक वो कुर्ता पहनते हैं मोटे मोटे धागे जो है खद्दर खादी है ना। तो कहने का मतलब कि जिस आदमी की जैसी ख्वाहिश होगी बारीक धागे का कपड़ा उसे चाहिए, अल्लाह ताला बारीक धागे का कपड़ा उसे अता फरमाएगा, मोटे धागे का कपड़ा चाहिए उसे मोटे धागे का कपड़ा मिलेगा। तो युहल्लौन फीहा मिन असाविर मिन ज़हब व यलबसून थियाबन खुदरा मिन सुंदस व इस्तबरक मुत्तकीन फीहा अला अराइक निअमत थवाब व हसनत मुर्तफका, वो लोग उन्हें सोने के कंगन पहनाए जाएंगे और वो लोग ऐसे कपड़े पहनेंगे जो सब्ज होंगे खुदरे मिन सुंदस व इस्तबरक, बारीक रेशम के और मोटे धागे वाले रेशम के कपड़े होंगे और वो मसहरियों पर टेक लगाए बैठे होंगे। तो अर्द करने का मकसद यह है कि उनका लिबास क्या होगा, वो सोने का होगा। तो जैसा कि अभी हमने कहा नाम में तो सोना होगा लेकिन इस दुनिया के सोने से कितना ही वो करीब होगा। मिसाल के तौर पर एक बार अल्लाह बुखारी शरीफ में है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रेशम का एक जुब्बा लाया गया, आपको किसी ने हदिया, हालांकि आप पहनते नहीं थे लेकिन हदिया के तौर पर किसी ने दिया, तो सहाबाए इकराम जब उसको छूते थे तो बड़ा ताज्जुब किया, कितना अच्छा है ये, कितना अच्छा है ये, कितना अच्छा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम इसकी खूबसूरती इसकी अच्छाई पर ताज्जुब कर रहे हो, हालांकि साद इब्ने मुआद को जो एक छोटा रुमाल हैंडकरचीफ दस्ती मिलने वाली है वो इससे कहीं ज्यादा बेहतर है, वो इससे कहीं ज्यादा बेहतर है। बुखारी शरीफ की एक हदीस में और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अनस मालिक से रवायत है बुखारी और मुस्लिम के अंदर है कि आपने फरमाया कि अगर जन्नत की एक औरत, हालांकि कितनी औरतें लाखों और करोड़ों होंगी, एक औरत अगर दुनिया की तरफ सिर्फ अपना रुख कर दे तो दुनिया की तारीकी खत्म हो जाए, उसके चेहरे की रोशनी से दुनिया की तारीकी खत्म हो जाए और उसके सर के ऊपर जो दुपट्टा है वो दुपट्टा दुनिया और दुनिया की सारी नेमत से महंगा और बेहतर है और कीमती है। तो नाम तो रेशम का होगा लेकिन यो रेशम दुनिया के रेशम से बहुत मुख्तलिफ होगा। और कुछ ऐसे नेक बख्त लोग होंगे जिन्हें अल्लाह तबारक व ताला जन्नत के अंदर ताज भी पहनाएगा, जन्नत में ताज भी पहनाएगा। अब ये देखना है कि हम में से कौन शख्स है जो कोशिश करता है कि अल्लाह ताला उसे ताज पहनाए। वो एक लोग तो वो हैं जो शहीद है, जैसा कि इससे पहले कि शहीद को छह चीज़ें ऐसी अदा फरमाएगा जिनमें यह है कि अल्लाह ताला उसे वक़ार का ताज देगा। दूसरा वो शख्स है जो हम में से हर शख्स कोशिश कर सकता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान तिर्मिज़ी शरीफ हज़रत अबू हुरैरा की रवायत है कि कुरान पढ़ने वाला और कुरान का अहतमाम करने वाला, मैं मिसाल ना जानबूझकर ऐसी ढूंढ करके ले आ रहा हूँ कि हम में का हर शख्स उसके ऊपर अमल कर सकता है और कोशिश कर सकता है। कुरान पढ़ने वाला अल्लाह ताला के सामने आएगा और उसके साथ कुरान भी होगा, कुरान अल्लाह ताला से कहेगा कि ऐ अल्लाह तबारक व ताला इसे ताज पहना दे। अल्लाह ताला करामत और बुजुर्गी और इज्जत और हुरमत का ताज उसे पहना देगा। अब वो ताज दुनिया के ताजों से कितना बेहतर होगा, उसे ताज पहना देगा लेकिन कुरान इसके ऊपर राजी नहीं होगा और कहेगा ऐ अल्लाह तबारक तआला इसे और कुछ दे दे, हल नहीं इसे लिबास पहना दे। तो अल्लाह तबारक व तआला उसे जन्नत का एक लिबास पहना देगा और फिर आखिर में कुरान कहेगा ऐ अल्लाह तआला सिर्फ इसी पर बस नहीं बल्कि इससे तो राजी हो जा, अल्लाह ताला फरमाए चलो मैं इससे राजी हो गया, इससे मैं राजी हो गया।
ایک اور حدیث کے اندر آیا جو مسند حاکم وغیرہ میں حضرت بریدہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے قرآن پڑھا اور اس کے اوپر عمل کیا, اس نے قرآن پڑھا اور اس کے اوپر عمل کیا تو اس کے والدین کو اللہ تبارک و تعالی نور کا ایک تاج پہنائے گا جس کی روشنی اس چاند کی روشنی کو بھی مات, اس سورت کی روشنی کو بھی مات کر دے گی. ذرا بتائیے, جو انسان قرآن پڑھ رہا ہے اس کے والد کو وہ تاج پہنایا جا رہا ہے, جو سورت کی روشنی کو مات کر دے گا تو اسے جو تاج پہنایا جائے گا وہ کتنا اہم اور عظیم ہوگا. تو یہ ایسی چیزیں ہیں کہ اس کے اوپر عمل کر کے ہم اور آپ اپنی آخرت کو بنا سکتے ہیں. ایک آخری بات کہہ کر کے آج کی بات کو میں ختم کرتا ہوں, وہ یہ ہے کہ ہمارے اس دنیا کے اندر اگر چٹیل میدان رہے تو لوگوں کو اچھا نہیں لگتا. کوئی انسان ہمارے اور آپ کے یہاں کہیں جا کر کے کھیت میں ادھر ادھر گھر بناتا ہے تو گھر کے قریب میں وہ کیا کہتا ہے کہ تھوڑے سے درخت وغیرہ بھی لگا لیتا ہے, جیسا کہ بھی آگے آئے گا جنت کے درخت اس کی خوبی کیا ہے. اسی طریقے سے وہ یہ سوچتا ہے کہ ہمارے گھر کے پاس کچھ جانور بھی رہیں, کچھ چڑیاں بھی رہیں, لوگ کچھ لوگ مرغیاں لا کر کے پال لیتے ہیں, کچھ لوگ کبوتر پال لیتے ہیں, کچھ لوگ بکریاں پال لیتے ہیں, کچھ لوگ اونٹ پال لیتے ہیں, کچھ لوگ بھینس پال لیتے ہیں, کچھ لوگ گائے پال لیتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ دنیا کی زینت یہ سمجھی جاتی ہے, بلکہ یہ کہہ لیے کہ انسان کی نظروں کی تسلی اور انسان کے دل کی تسلی کے لیے یہ چیز بڑی اچھی ہوا کرتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالی جنت کے اندر انسانوں کی نعمت کو پوری کرنے کے لیے, انسانوں کے لیے نعمت پوری کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی انہیں جانور اور چڑیا بھی عطا فرمائے گا, جانور اور چڑیا بھی عطا فرمائے گا. اللہ تبارک و تعالی جیسا کہ فرمایا ہے ولحم طیر مما یشتہون, وہاں پر انہیں چڑیوں کا ایسا گوشت ملے گا جو انہیں جیسی خواہش کریں گے ویسے مل جائے گا. ایک بار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حوض, جو آپ کو حوض کوثر ملنے والا ہے, آپ کو جو کوثر نہر ملنے والی ہے, اس کی صفت بیان کرتے ہوئے بیان فرمایا کہ اس کے کنارے بڑی لمبی لمبی گردنوں والی چڑیاں ہوں گی جیسے اونٹوں کی گردنیں ہوا کرتی ہیں اور بڑی خوبصورت ہوں گی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمایا کہ اے اللہ کے رسول, تب تو کھانے میں بڑی لذیذ ہوں گی. ظاہر بات ہے کہ پانی دودھ سے زیادہ سفید ہے, شہد سے زیادہ میٹھا ہے, اور اس کی مٹی ریشم کی مشک کی ہے, خوشبو اس کی کستوری سے بڑھ کر کے ہے. تو جو اس نہر سے, اس دریا سے جو چڑیا پانی پی رہی ہے وہ کتنی لذیذ ہوگی. تو حضرت عمر فاروق نے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, تو کھانے بڑے لذیذ ہوں گے. آپ نے فرمایا وہ لذیذ تو ہیں, البتہ اس کے کھانے والے اور ہی خوبصورت اور اچھے ہوں گے. جن کو وہ کھانے کو ملے گی وہ بہت ہی خوبصورت اور اچھے ہوں گے. اسی طریقے سے مسلم شریف میں ایک روایت ہے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ, عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی, کہ ایک بار ایک شخص اللہ کے راستے میں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک اونٹنی لے کر کے آیا جو مہر نکیل لگی ہوئی تھی, اور کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں صدقہ ہے. تو آپ نے کیا بیان فرمایا کہ اس ایک اونٹنی کے بدلے اللہ تبارک و تعالیٰ تسے جنت کے اندر 700 اونٹنیاں عطا فرمائے گا جو سارے کے سارے مہر بند اور نکیل والی ہوگی. تو انسانوں کی نظر کی خواہش کے لیے اور ان کی خواہش کو پوری کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جنت کے اندر جانور چڑیا بھی عطا فرمائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ایسے عمل کی توفیق عطا فرمائے جو ہمیں اور آپ کو جنت طرف لے جائیں. اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں پر نظر نہ رکھ کر کے اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی نیکیوں قبول کرے اور ہمیں اور آپ کو جنت کا وارث بنائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.